ठीक है। ये कलर लबर्ड के पेयर हैं माशाल्लाह, ब्रीडर पेयर। ये आप देख लें, एक पेयर ये है। चीज़ माशाल्लाह सामने। ये पूरा पेयर है, एक पेयर ये है। और दूसरा पेयर ये है ब्रीडर, माशाल्लाह अंडे दिया हुआ है, अंडे भी फर्टाइल। लुटीनो ब्रीडर पेयर है, किसी को भी चाहिए और रब्ता कर सकता है। दो पेयर ये हो गए, और माशाल्लाह तीसरा पेयर ये है लबर्ड का। माशाल्लाह 8 अंडे दिए थे, एक बच्चा भी आ गया है। और पेयर ये है कलर लबर्ड। ये 3 पेयर, चौथा पेयर माशाल्लाह। अंडे आप देख सकते हैं, 7 अंडे दिए हैं पेयर ने। पेयर आप देख लें, चीज़ क्वालिटी। फोस्टर के लिए अगर किसी को चाहिए तो फोस्टर के लिए बेस्ट चाहिए, फोस्टर पेयर के लिए 4 पेयर हो गए। और 5वां ब्रीडर पेयर ये है माशाल्लाह, इसमें भी बच्चे आए हैं। और पेयर आप देख लें, ठीक आप देख लें माशाल्लाह।